हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये 4440 कार स्टीरियो है और इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। आज मैं इसको रिपेयर करके आप लोग को दिखाऊंगा। इसमें देखिए, मैंने एक स्पीकर लगा रखा हूँ जो आप लोग को दिख रहा होगा, और इसको जब हम ऑन करते हैं तो इसमें एक प्रॉब्लम आती है। ये देखिए दोस्तों, ये ऑन करते हैं तो इस तरीके से आवाज़ आती है। इसको या हमिंग समझ लें या तो आप जो है इसको जो है इस एक तरीके से बड़बड़ की आवाज़ आ रही है। तो इसको हम कैसे सही करेंगे, इसके बारे में मैं आज आप लोग को बताऊंगा। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये जो है दो आईसी लगी हुई है, और अब हम दूसरे में लगा के आप लोग को दिखाते हैं। देखिए, इसमें इस तरीके से आ रहा है और दूसरे चैनल में हम लगाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये दूसरा चैनल है। अब इसमें लगा के देखते हैं इसमें आता है कि नहीं आता। क्योंकि दोस्तों, अब मैं इसको जो है बनाता हूँ, इसकी वजह से मुझे लगता है कि आप लोगों को बताना चाहिए, जो कि आप लोग आसानी से रिपेयर कर सके अपने घर पर। तो दोस्तों, ये देखिए, इसको मैंने लगा दिया है और वायर को मैंने इसको साइड कर दिया। और इसमें देखिए दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है। और इसको मैं आप लोग को चलाकर भी दिखाता हूँ। देखिए, Play by USB drive. देखिए दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है और एकदम परफेक्ट है। कोई साउंड में कोई हमिंग नहीं, कोई कुछ नहीं। और इस वायर को जब हम लगाते हैं तो इसमें प्रॉब्लम आती है, इसमें हमिंग आती है। और वरना मैं अभी लगा कर आप लोग को दिखाता हूँ। इसको आसानी से निकालना है, शॉर्ट नहीं होना चाहिए दोस्तों। और आप लोग जो है कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि किस टाइप की आप लोग को वीडियो चाहिए इलेक्ट्रॉनिक की। उस टाइप की मैं आप लोग को वीडियो बनाकर जो है यूट्यूब पे अपलोड कर दूँगा। तो दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, इसको मैंने लगा दिया और जैसे यहाँ मैंने फ्यूज कर रखा है। ये देखिए दोस्तों, और इसको हम जो है जैसे ऑन करते हैं। देखिए दोस्तों, FM mode. इसमें चिर आवाज़ होती है, आवाज़ खराब आ रही है। इसको आप हमिंग कहो या ये देखिए। और ये जो है जब हम इसको USB लगाते हैं, देखिए Play by USB drive. जो है साउंड में प्रॉब्लम आ रहा है। और ये आप लोग देख सकते हैं। इसको अब हम रिपेयरिंग करने के लिए आप लोग को बताते हैं कैसे करना है। इसको हमें देखना है कौन सा चैनल है। ये देखिए वायर दोस्तों, ये वायर को हमें चेक करना है इस तरीके से, और इसको हमें खोल देना है इसको। तो दोस्तों, आप लोग अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों, इसको हमें इस तरीके से, यही वाला चैनल है इसमें। अब इसमें इस चैनल में प्रॉब्लम आ रही है, जो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इसको हमें क्या करना है, इसमें जितने भी रेजिस्टेंस लगे हैं और जो है कहीं शॉर्टिंग नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ आप लोग देख सकते हैं। ये जो है आप लोग देखिए, इसमें यहाँ और ये सब में कहीं शॉर्टिंग नहीं होना चाहिए। और जितने भी हमें रेजिस्टेंस लगे हैं, इस रेजिस्टेंस को हमें चेक करना है कोई रेजिस्टेंस इसमें शॉर्ट तो नहीं है। क्योंकि दोस्तों, कभी कई दफ़ा ऐसा होता है, रेजिस्टेंस शॉर्ट होने के कारण से ऐसी दिक्कत आती है, और शॉर्टिंग की वजह से आती है, बट शॉर्टिंग नहीं है। और अब हम इसको शॉर्टिंग मोड पर रखें। ये देखिए, हमें एक एक रेजिस्टेंस को देखना है। ये पॉइंट का रेजिस्टेंस है, ये तो शॉर्ट बताएगा। ये दोनों, ये जो है 2.2 हाफ जो है क्वार्टर वाट में, ये तो शॉर्टिंग बताएगा। और ये 15 के है, आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ दोस्तों, थोड़ा सा जूम करते हैं जिसमें कि आप लोग को पता चले। ये देखिए दोस्तों, अब हमें इसको चेक करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये 15 के रेजिस्टेंस है, बट ये इसको शॉर्ट नहीं बताना चाहिए, ये बता रहा है। और इसको देखेंगे, ये देखिए 220 जो है बता रहा है, ये 220 के है, 220 ओम है, ये सही बता रहा है। और इसको देखेंगे, ये देखिए 150 ओम है, ये भी सही बता रहा है। बट ये जो 15 के रेजिस्टेंस है, ये जो है शॉर्ट नहीं बताना चाहिए। क्योंकि हम इसमें भी चेक करेंगे, जो ये वाला लगा है यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों, ये शॉर्ट नहीं बता रहा है। देखिए, क्योंकि जो लगा होता है वो कुछ अलग वैल्यू बताता है, बट जो है जिसको हम जो है निकाल के चेक करेंगे तो ये सही बताएगा। और के में रेजिस्टेंस ये बताएगा। तो जैसे कि हम इसको के में चेक करते हैं, ये 20 के यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पे यहाँ पे देखेंगे, ये इस तरीके से अभी नहीं बताएगा, इसको निकालना पड़ेगा।
उसके बाद बताएगा। बट हमें इसको देखना है, ये यहाँ पे ये जो है इसका वैल्यू गलत आ रहा है क्योंकि ये शॉर्टिंग बता रहा है, ये शॉर्टिंग नहीं बताना चाहिए। ये देखिए ये शॉर्टिंग बता रहा है। एक सेकंड दोस्तों, जो है कैमरा जो है अब आप लोग को दिख रहा होगा। ये देखिए दोस्तों, ये जो है मैंने पहले इसको जो है ये शॉर्टिंग नहीं बता रहा है, बट ये यहाँ पे लगा रहे हैं तो ये शॉर्टिंग बता रहा है। तो इस रेजिस्टेंस को हमें निकालना होगा, जो आप लोग देख सकते हैं। ये यहाँ पे 15K लगा हुआ है, इसको हमें निकालना है। निकाल के जो है दोस्तों, कभी कभी हमें भी करंट लग जाता है। देखिए अभी हमें थोड़ा सा करंट लग गया। और ये देखिए दोस्तों, एक तरफ से मैंने रेजिस्टेंस को ओपन कर दिया है, अब दूसरी तरफ से इसको हम निकालेंगे। ये देखिए दोस्तों, रेजिस्टेंस को मैंने निकाल दिया और इसका हम आप लोग को दिखाते हैं प्रॉपर। कैमरा दोस्तों थोड़ा सा डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है प्रॉपर। और ये 15K है, अब आप लोग देख सकते हैं। और इसको हम जो है दोबारा से हम आप लोग को चेक कराते हैं, ये शॉर्ट बता रहा है कि नहीं, क्योंकि ये इसको शॉर्ट नहीं बताना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, ये जो है शॉर्टिंग बता रहा है, इसको शॉर्टिंग नहीं बताना चाहिए। और ये जो है रेजिस्टेंस हमारा एक तरीके से शॉर्ट है। और कई लोग कहते हैं रेजिस्टेंस शॉर्ट नहीं होता, रेजिस्टेंस भी शॉर्ट होता है। और ये देखिए दोस्तों, ये 15K है, ये जो है नया रेजिस्टेंस है। और इसको हम चेक करके आप लोग को दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे कुछ कोई वैल्यू नहीं बता रहा है, और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस हमारा ये वाला शॉर्ट बता रहा है। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे हम चेक करेंगे इसका वैल्यू जो है, ये थोड़ा 1 मिनट दोस्तों, यहाँ पे देखिए 15K बता रहा है। ये दोस्तों मैंने ऑन कर दिया है और अब हम इसको चलाते हैं। ये देखिए, और अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है और ये सही हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग आसानी से रिपेयर कर सकते हो। और इसमें ये रेजिस्टेंस ख़राब था जो कि 15K रेजिस्टेंस है, और थोड़ा सा ये क्लियर नहीं दिख रहा है, मैं आप लोग को दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए ये 15K रेजिस्टेंस है और ये डेड था, मतलब ये शॉर्ट था और इसकी वजह से इसमें दिक्कत आ रही थी। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।